हेलो दोस्तों, वेलकम टू टेक साइंस यूट्यूब चैनल। सो दोस्तों, अगर आप एक इंस्टाग्रामर हो दोस्तों, या फिर आप इंस्टाग्राम ऐप को यूज़ करते हो तो दोस्तों उसमें दोस्तों आप किसी भी स्टोरी या फिर किसी भी फोटोज़ को दोस्तों पोस्ट करते हो तो दोस्तों मान लो दोस्तों आपने कोई रील बनाई, ठीक है, और उसमें दोस्तों आपने कोई म्यूजिक ऐड किया तो दोस्तों कई बार होता है क्या दोस्तों, वो म्यूजिक प्ले नहीं हो पाता। वीडियो तो दोस्तों प्ले हो जाती है बट दोस्तों कई बार वो म्यूजिक प्ले नहीं हो पाता है। तो जैसा कि दोस्तों आप मेरी स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, कुछ इस टाइप का इंटरफेस है दोस्तों। इसमें दोस्तों आपको वीडियो दोस्तों जो है प्ले देखने को मिलेगी बट दोस्तों इसमें साउंड नहीं आ रही होगी, ठीक है। तो कई बार आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोस्तों इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में पूरा एंड तक बने रहे, तभी दोस्तों जो आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो पाएंगी। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सीधा चलते अपने मोबाइल की स्क्रीन पर, लेट्स बिगिन। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर आ चुका हूं। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इंस्टाग्राम की इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको अपना ये प्रूफ दिखा देता हूं कि वीडियो प्ले हो रही है बट दोस्तों म्यूजिक प्ले नहीं हो रहा। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, इसमें दोस्तों आपको जो है वीडियो प्ले होती हुई दिखेगी बट दोस्तों म्यूजिक नहीं। तो हमारी ये फर्स्ट वाली वीडियो, सिंपली यहाँ से इस पर क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं इस पर साउंड वाले बटन पर भी क्लिक करता हूँ दोस्तों, तो मुझे अभी ये पॉपअप शो होता है, दिस वीडियो हैज़ नो साउंड। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को फिक्स करना। तो चलिए दोस्तों इस प्रॉब्लम को फिक्स करते हैं। तो सबसे पहले अब आपको होम स्क्रीन पर आ जाना, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों आपको जो यहाँ से सबसे पहले इसको क्लियर ऑल कर देना, ठीक है। एंड सिंपली आप अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। एंड सेटिंग्स को ओपन करने के बाद अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपने ऐप वाले सेक्शन में चले जाना, मतलब कि जिसमें आपके ऐप स्टोर होते हैं। तो मेरे इसमें ऐप मैनेजमेंट के नाम से शो है, कुछ इसी नाम से आपके उसमें भी शो होएगा फ़ोन में, ठीक है। तो सिंपली यहाँ से फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना, ऐप लिस्ट, जहाँ पे दोस्तों आपके जो है सभी ऐप्स इंस्टॉल, जो भी प्री इंस्टॉल ऐप है सभी यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। बट दोस्तों अभी आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम को इस पर सर्च कर लेना। आप सर्च बार में इंस्टाग्राम को टाइप कर दीजिए दोस्तों, ठीक है। सिंपली यहाँ से इंस्टाग्राम ये फर्स्ट वाला हमारा आ चुका है। तो सिंपली यहाँ से इस पर टैप कीजिए। एंड टैप करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर सबसे फर्स्ट वाले सेटिंग, स्टोरेज यूसेज, ये ऑप्शन शो होगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शन शो होंगे, क्लियर डेटा, क्लियर कैच। अब जो आपको दोस्तों इन दोनों को क्लियर कर देना। बट दोस्तों क्लियर करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपके जो इंस्टाग्राम में जो ड्राफ्ट में जो कोई भी वीडियो पड़ी है, अगर दोस्तों आपको उसको अपलोड या फिर कोई भी पोस्ट करना, तो दोस्तों आप उसको पहले ही पोस्ट कर दीजिए। क्योंकि दोस्तों इन दोनों को क्लियर करने के बाद आपकी हो सकता है कि वो वीडियो या फोटो डिलीट हो सकती है दोस्तों। तो मैं ये आपको पहले ही डिसाइड कर ले कि आपको कौन सी वीडियो अपलोड करनी है या कौन सी फ़ोटो, ठीक है। एक बार क्लियर होने के बाद दोस्तों ये ड्राफ्ट में से भी दोस्तों डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो सिंपली दोस्तों वो सब ड्राफ्ट करने के बाद अब आपको यहाँ से दोनों को ही क्लियर कर देना, ठीक है। अब दोस्तों क्लियर करने के बाद यहाँ से बैक आ जाना। एंड यहाँ से अब जो दोस्तों आपको इसको अनइंस्टॉल कर देना, ठीक है। इसको अनइंस्टॉल कर देना। अनइंस्टॉल करने के बाद दोस्तों अब जो है आपको यहाँ से दोस्तों सिंपली यहाँ से बैक आ जाना है। एंड बैक आने का बाद आप यहाँ से देख सकते हैं हमारा जो इंस्टाग्राम, एक बार दोस्तों आप इसको रिफ्रेश कर दे तो देख सकते हैं यहाँ से गायब हो चुका, ठीक है। अब दोस्तों सिंपली यहाँ से भी इसको क्लियर रोल कर देना। एंड अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना सिंपली। एंड प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद अब आपको सर्च बार में इंस्टाग्राम टाइप कर देना, ठीक है। एंड यहाँ से सिंपली इसको इंस्टॉल कर लेना। जब तक दोस्तों ये आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं हो जाता तो दोस्तों आप तब तक कोई बैकग्राउंड में कोई भी दोस्तों ऐप यूज़ ना करें, ठीक है। नहीं तो दोस्तों ये ट्रिक वर्क नहीं करेगी। तो आपको पहले इसको दोस्तों कंप्लीट डाउनलोड होने देना, ठीक है। एंड यहाँ से डाउनलोड होते ही दोस्तों आपको जो है इसको डायरेक्टली ओपन नहीं करना। तो आपको सबसे पहले इसको डाउनलोड होने देना। अब दोस्तों यहाँ पर डाउनलोड होने के बाद आप दो ऑप्शन शो होंगे, ठीक है दोस्तों। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर दो ऑप्शन शो होंगे। तो दोस्तों अनइंस्टॉल और ओपन नहीं करना दोस्तों। अब आपको यहाँ से थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना नीचे की तरफ, ठीक है। अब दोस्तों आपको जो है यहाँ पर एक ऑप्शन शो होगा, ज्वाइन का बटन शो होगा। मैंने इसको दोस्तों यहाँ से हाईलाइट कर दिया। सिंपली आपको यहाँ से सबसे पहले इसको ज्वाइन कर लेना। अगर दोस्तों आपने पहले से ज्वाइन किया हुआ होगा तो दोस्तों आपके में लीव दिखाएगा, ठीक है। यहाँ से एक और बार आपको ज्वाइन कर लेना सबसे पहले, ठीक है। ज्वाइन करने के बाद अब दोस्तों आपको यहाँ से लीव दिखाएगा, ठीक है। अगर लीव होगा तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करना। और अब दोस्तों आपको यहाँ से डायरेक्टली ओपन कर लेना इसको, ठीक है। एंड जो है अब जो है दोस्तों आपकी जिस भी आईडी से आपका अकाउंट बना हुआ उस आईडी पासवर्ड से दोस्तों सबसे पहले यहाँ से लॉगिन हो जाना, ठीक है दोस्तों। अभी ये ब्लैक दिखा रहा है क्योंकि दोस्तों ये प्राइवेसी का वो इस वजह से ये यहाँ से रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ से आप उसी आईडी पासवर्ड से लॉगिन हो जाना जिस आईडी से आपका जो है इंस्टाग्राम अकाउंट बना हुआ, ठीक है दोस्तों। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ से लॉगिन कर लिया और आज दोस्तों जो हमारा अकाउंट यहाँ से ओपन हो चुका। अब दोस्तों आपको जो अपने प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक कर देना, ठीक है सिंपली। अब दोस्तों जो है आप देख सकते हैं कि हमारे वीडियो की जो साउंड है वो ऑन हो चुकी है।
सो दोस्तों ये थी हमारी फर्स्ट वाली ट्रिक जिसके ज़रिए आप अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर दोस्तों ये ट्रिक आपके में वर्क नहीं करे तो दोस्तों अभी मैं आपको दूसरी ट्रिक बताता हूँ। तो सबसे पहले आप अपने प्रोफाइल पिक्चर पर यहाँ से क्लिक कर दीजिए एंड यहाँ से आप सेटिंग्स पर चले जाना, ठीक है। सेटिंग्स पर जाने के बाद अब आपको यहाँ पर अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना, ठीक है। एंड यहाँ से क्लिक करने के बाद अब जो आपको स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर नीचे स्विच अकाउंट आप ये ऑप्शन शो होगा, सिंपली इस पर क्लिक कर दे। एंड इस पर जाने के बाद अब आपको यहाँ पर दो ऑप्शन शो होंगे, स्विच टू बिजनेस अकाउंट, स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट। दोस्तों आप इन दोनों में से किसी पर भी एक सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका बिजनेस है तो दोस्तों आप पर्सनल कर दीजिए, पर्सनल है तो दोस्तों बिजनेस कर दीजिए। इन दो सेटिंग्स को करने के बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो सकती है, ठीक है दोस्तों। सो दोस्तों इन दोनों ट्रिक को फॉलो करने के बाद आपकी प्रॉब्लम जो है डेफिनेटली सॉल्व हो। अभी दोस्तों मैं आपको फिर से चेक करा देता हूँ कि जो हमारी पहले वीडियो प्ले नहीं हो रही थी, मतलब म्यूजिक प्ले नहीं हो रहा था दोस्तों, अब वो म्यूजिक प्ले हो रहा है। तो दोस्तों जैसे हमारी फर्स्ट वाली वीडियो थी इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ और दोस्तों यहाँ से अब जो है वीडियो के साथ हमारा जो है ऑडियो भी प्ले होएगा, ठीक है। जैसे कि मैं इस पर साउंड वाले बटन पर क्लिक करता हूँ, वीडियो को जो है दोस्तों ज़्यादा प्ले नहीं कर सकते वरना कॉपीराइट आ जाएगा। अगर दोस्तों ये आज की वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें एंड दोस्तों थोड़ी सी भी अगर आपको जो इस वीडियो से नॉलेज मिली तो प्लीज़ चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर ले इसी तरह की वीडियो पाने के लिए। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।